आपको मिलकर बहुत खुशी हुई और थोड़ा डर भी। क्यों? खुशी क्योंकि आपकी जैसी डेकोरेटेड हीरो हमारी टीम है, और डर क्योंकि अगर आपकी जैसी डेकोरेटेड हीरो हमारी टीम है मतलब डेफिनेटली डेंजर लेवल हाई होने वाला है। एक्चुअली मुझे तभी समझ जाना चाहिए था जब उसके आने का पता चला। किसके आने का? उसके। आज पहला दिन है बैटिंग, आज तो रन सीधा लेके दे। क्या कंट्रोल है यार। कौन है ये? Sword of Honor, 183rd Course Air Force Academy Squadron Leader Shamsher Pathania, call sign Patty.